हेलो गाइस, मैं हूं समीर। आज की वीडियो में हम स्टडी करेंगे आरटीयू से रिलेटेड एचवीएसी सिस्टम पे आरटीयू किसे कहते हैं। आज हम इसके बारे में फुल डिटेल में स्टडी करेंगे। तो अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि मेरे आगे आने वाली हर वीडियो की अपडेट आप तक पहुँचती रहे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज हम इस वीडियो में स्टडी करेंगे कि रूफ टॉप यूनिट क्या होता है, जिसका कि शॉर्ट फॉर्म है आरटीयू। तो नाम से आपको समझ में आ गया होगा कि रूफटॉप यूनिट का मतलब क्या है। रूफ मतलब होता है किसी भी बिल्डिंग या घर का छत, टॉप ऊपर का एरिया, और यूनिट जो ये यूनिट है, मतलब कि हम इस यूनिट को किसी भी बिल्डिंग में या घर में उसके छत पे लगाते हैं, मतलब कि रूफ पे लगाते हैं। तो आज हम इसके बारे में डिटेल में स्टडी करेंगे कि रूफटॉप यूनिट किस तरह से काम करता है। तो आपके सामने जो भी ये यूनिट है, इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पे जो एरिया है यह है फ्रेश एयर का लाइन। उसके नीचे है डैम्पर, ये सामने में डैम्पर है। उसके बाद है फिल्टर, यहाँ पे फिल्टर लगा हुआ है। फिर है कूलिंग कोयल, इस जगह पे कूलिंग कोयल। मोटर, ये है मोटर। ब्लोअर, यहाँ पे ब्लोअर है। सप्लाई एयर जो कि इस जगह से होते हुए नीचे बिल्डिंग में इन करता है। कंप्रेसर है और कंडेंसर है। तो रूफटॉप यूनिट में 3-4 तरह की डिज़ाइंस हैं जो कि अलग अलग तरीके से वर्क करती है। अभी आपके सामने जो बना हुआ है ये है कूलिंग के लिए। जैसे कि यहाँ पे कूलिंग कोयल है, तो किसी यूनिट में, मतलब इसी तरह के रूफटॉप यूनिट में कुछ यूनिट पे आपको 2 कूलिंग कोयल देखने को मिलेगा, जिसमें से एक हीटिंग कोयल होगा और एक कूलिंग कोयल होगा। तो यहाँ पे मैंने एक ही कोयल बनाया है। कुछ यूनिट पे आपको 2 कोयल भी देखने को मिल सकता है, एक हीटिंग कोयल और एक कूलिंग कोयल। अभी इस जगह पे और बहुत सारे डिफरेंस होता है। ये सेम जैसे कि पैकेज ऐसी होता है, ये भी उसी तरह का एक यूनिट है, पर इसमें यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रेश एयर। कुछ यूनिट में इसमें से जो एयर है सिर्फ रूम में सप्लाई होगा पर रिटर्न नहीं आएगा। ये सिर्फ डायरेक्ट फ्रेश एयर को इस जगह से सक करेगा, फ्रेश एयर इस जगह से इन करेगा डैम्पर से होते हुए। जितना कि हमें फ्रेश एयर इन करना है, मतलब जितना हमें हवा चाहिए, उस हिसाब से हम डैम्पर को एडजस्ट कर सकते हैं, जिसमें कि मोटराइज्ड एक्चुएटर लगा होता है। इस जगह से डैम्पर हम एडजस्ट कर सकते हैं। इस जगह से एयर इन करेगा, इन करने के बाद फिल्टर सेक्शन पे आएगा। फिल्टर जो कि यूज़ किया जाता है हवा को क्लीन करने के लिए। हवा फिल्टर होने के बाद कूलिंग कोयल पे आएगा। कूलिंग कोयल से हवा ठंडा होने के बाद इस एरिया में आएगा, जो कि यहाँ पे एक सेंट्रीफ्यूगल ब्लोअर लगा हुआ है। इस ब्लोअर का जो ये साइड का एरिया है, इस जगह से ये हवा सक करता है। सक करने के बाद हवा को वापस सप्लाई कर देगा रूम के एरिया में। तो ये एक तरह का रूफटॉप यूनिट है। कुछ यूनिट पे आपको यहाँ पे एक रिटर्न लाइन देखने को मिलेगा, जहाँ फिल्टर है, फिल्टर से पहले एक और सेक्शन होगा जिसमें कि एक और डैम्पर लगा होगा, और रूम का जो एयर है वो इस जगह से रिटर्न एयर इन करेगा। यहाँ पे भी एक डैम्पर होगा जिसको कि हम एडजस्ट कर सकते हैं कि हमें रूम का कितना % एयर रिटर्न चाहिए और कितना % एयर हम फ्रेश एयर इस जगह पे ऐड करेंगे। तो वो भी जो सेक्शन होगा वो भी फिल्टर से पहले होगा, क्योंकि जो रिटर्न एयर आएगा वो भी इस जगह से फिल्टर होते हुए उसके बाद फिर कूलिंग कोयल पे इन करेगा। कूलिंग कोयल से इन करने के बाद वापस फिर रूम में सप्लाई हो जाएगा। कुछ सिस्टम पे जैसे कि यहाँ से रिटर्न एयर इन करेगा, तो यहाँ पे एक और बॉक्स टाइप का होगा, जिसमें कि अगर हम चाहें तो जो रिटर्न एयर यहाँ इस जगह से इन कर रहा है उसे हम डायरेक्ट एग्जॉस्ट करके इस जगह से बाहर निकाल देंगे। मतलब कि ये जो एयर है ये एयर फुल सर्कुलेट होगा, पर जो रिटर्न एयर, रूम का जो एयर है वो रिटर्न इस जगह से इन करने के बाद एग्जॉस्ट हो जाएगा, बाहर निकल जाएगा। वो एयर दोबारा रूम में नहीं जाएगा। सिर्फ जो फ्रेश एयर इस जगह से इन कर रहा है वही फ्रेश एयर रूम तक सप्लाई किया जाएगा। कुछ यूनिट पे आपको जो यहाँ से रिटर्न एयर इन करेगा उसका कुछ % हम यहाँ से एग्जॉस्ट कर सकते हैं, और कुछ % एयर को इस जगह से रिटर्न ले सकते हैं रूम में सप्लाई करने के लिए। उसके बाद अभी जैसे यहाँ पे कूलिंग कोयल लगा हुआ है, इसी तरह से यहाँ पे आपको एक और कोयल भी दिख सकता है जो कि होता है हीटिंग कोयल। हीटिंग कोयल कनेक्टेड रहता है हीट पंप, गैस बर्नर या फिर इलेक्ट्रिकल हीटर से, जो कि अगर बाहर का वेदर
ज़्यादा ठंडा है तो उस समय पे हमें रूम में गर्म हवा चाहिए होता है, जिसके लिए यहाँ पे एक और कूलिंग कोयल लगाया जाता है और उसे कनेक्ट किया जाता है हीट पंप या फिर गैस बर्नर या फिर इलेक्ट्रिकल हीटर से, जो कि जब ये फ्रेश एयर इस जगह से इन करेगा, जिस टाइम हमें गर्म हवा चाहिए होता है तो कुछ परसेंट जो रूम का हवा होता है वो हम इस फ्रेश एयर के साथ ऐड कर रिटर्न रूम पे लेते हैं और कुछ परसेंट एयर को हम एग्जॉस्ट कर देते हैं, क्योंकि आदमी को जो भी आदमी इस जगह पे है उसे सांस लेने में कोई भी प्रॉब्लम ना हो। तो इसलिए हम कुछ एयर एग्जॉस्ट कर देंगे और कुछ एयर इस जगह से रिटर्न लेने के बाद वापस वो रूम में सप्लाई हो जाएगा और उसके साथ कुछ परसेंट फ्रेश एयर भी हम ऐड कर सकते हैं। पर अगर हम चाहें तो जो रिटर्न एयर इस जगह से वापस आता है हम उसे फुल्ली एग्जॉस्ट भी कर सकते हैं और सिर्फ फ्रेश एयर भी ऐड कर सकते हैं। तो ये जो रूफटॉप यूनिट है इसमें बहुत तरह का डिज़ाइन होता है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे एक चीज़ लगा हुआ है, इसे कहते हैं रिवर्सिंग वल्व। रिवर्सिंग वल्व क्या होता है, इसमें के एक ही कोयल रहेगा, वो कूलिंग के लिए भी काम करेगा और हीटिंग के लिए भी काम करेगा। ये जो रिवर्सिंग वल्व होता है ये डायरेक्शन को चेंज करने के लिए होता है। जब ये डायरेक्शन चेंज करेगा तो यहाँ पे जो कूलिंग कोयल है इसमें जो फ्रियोन रन करेगा वो ठंडा फ्रियोन नहीं, गर्म फ्रियोन रन करेगा। तो जिससे कि हमें जो रूम में एयर सप्लाई होगा वो एयर इस जगह से जो इन करेगा वो गर्म एयर, मतलब कि हवा ऐसे गर्म होने के बाद हमारे रूम में इन करेगा। तो ये थी कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन RTU के बारे में, रूफटॉप यूनिट के बारे में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, अगर अच्छी नहीं लगी हो तो वीडियो को डिसलाइक करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि मेरे आगे आने वाली हर वीडियो की अपडेट आप तक जरूर पहुंचे। थैंक यू।